Hello everyone. So continuing with the previous video which I posted for investment accounts, so we are going to deal with some special cases of investment accounts, which is they could be like we have purchased in shares or debentures of another company because we want to invest in that company or hum apni future mein income kamana chahte hain. But there could be some sources ki hum usme se hame, for example, the company would have issued bonus shares. बोनस शेयर्स क्या होते हैं जो कंपनी फ्री ऑफ कॉस्ट इशू कर देती है जस्ट टू कैपिटलाइज देयर प्रॉफिट्स. वो अपने प्रॉफिट्स को कैपिटलाइज करना चाहते हैं. सो दे व्हाट दे डू इज दे इशू दे बोनस शेयर्स. उस केस में हम सिर्फ नंबर ऑफ शेयर्स ही कंसिडर करेंगे, ना तो उसमें कोई प्रिंसिपल अमाउंट में आएगी. सो उसकी ट्रीटमेंट के बारे में अगर बात करें तो सिर्फ हम नंबर ऑफ शेयर्स ही कंसिडर करेंगे. और अगर हम राइट शेयर्स की बात करें तो सबसे पहले राइट शेयर्स होते क्या हैं. राइट शेयर्स वो होते हैं जो हम अपने एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स को वो अपनी कंपनी को मार्केट प्राइस से कम पे ऑफर देते हैं दैट दे कैन बाय देयर शेयर्स. अगर वो शेयर्स परचेज कर लेते हैं एक्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स तो जितनी भी हमने अमाउंट पे की होगी, जितने के भी शेयर्स खरीदते हैं, वो अमाउंट आ जाती है प्रिंसिपल कॉलम में. बट समटाइम्स बिकॉज राइट शेयर्स खरीदना कोई ऑब्लिगेशन नहीं होती, सो एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स माइट बी द केस कि वो नहीं खरीदते. सो हम उसको क्या कर सकते हैं, मार्केट में सोल्ड आउट कर सकते हैं. अगर मार्केट में सोल्ड आउट हो रहे हैं तो जो भी हमारा एक्चुअल प्रॉफिट या लॉस होगा वो ही सिर्फ आएगा प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में. So this is about the treatment. So we're going to start with the practical questions. I'm going to read the question for you. On 1st Jan 2002, 6% 200 debentures of rupees 100 each in Y Limited were held as investment by X Limited at a cost of rupees 18,200. Interest is payable on 31st December. On 1/4/2002, rupees 4,000 of such debentures were purchased at rupees 98. And on 1 September 2002, 6,000 debentures were sold at rupees 96 x interest. So this means that the company already had the debentures of how much rupees? Of rupees 20,000 on 1st Jan. So that is our opening balance. So that is to opening the balance brought down. That is how much? That is 20,000. That is 20,000 and moving forward, and the 20,000 which is purchased at the cost of 18,200. Now see, company ka jo interest ki pay ki date hai, that is 31st December. It means hume kab interest milta hoga? 31st December ko. Aur hamari books kab open ho rahi hai? Hamari books open ho rahi hai 1st April ko. Iska matlab hamare jo usme interest ki amount hai wo humne already 31st December ko hume receive hogi hogi, that is previous year, aur is wajah se yahan pe interest mention nahi hai. Nahi to easily hum kya karte hain, jitne bhi months ka accrued interest hota hai, for example hume interest mila hota 31st December ko aur hum books khol rahe hote 1st April ko, to hamare kitne months ka interest accrued rehta, 3 months ka, to hum wo mention karte. But humne isme mention nahi kiya because 31st December ko humne interest pay karke apni books close ki aur 1st Jan ko humne books open kar li. उसके बाद इट्स मेंशन कि हमने 1/4 मींस 1st अप्रैल को 4000 डिबेंचर्स परचेज किए एट रुपीस 98. 4000 डिबेंचर्स परचेज हुए हैं 98. अब क्वेश्चन में मेंशन नहीं है कि एक्स इंटरेस्ट पे या कम इंटरेस्ट पे है. देन मूविंग बैकवर्ड जो हमने कल पॉइंट्स डिस्कस किए थे उसमें लिखा था कि अगर गवर्नमेंट सिक्योरिटीज होती हैं तो अगर ना मेंशन हो तो वी अज्यूम इट टू बी एक्स इंटरेस्ट, और अगर नॉन गवर्नमेंट सिक्योरिटीज होती हैं तो अगर ना मेंशन हो तो हम लिखते हैं कम इंटरेस्ट. सो हेयर वी आर गोइंग टू अज्यूम दैट इट इज़ ऑन कम इंटरेस्ट. सो 4000 डिबेंचर्स वर परचेज एट रुपीज 98 एंड दैट कम्स आउट बी 3920. और उसमें कितने मंथ्स का इंटरेस्ट इंक्लूडेड होगा, ये कम इंटरेस्ट होगा क्योंकि यहाँ पे नॉन गवर्नमेंट है और कुछ नहीं मैंशन, तो वी आर गोइंग टू अज्यूम कि ये कम इंटरेस्ट पे है. सो कितना इंटरेस्ट इंक्लूडेड होगा, सी लास्ट डेट वॉज 31st December and now is 1st April. This means 3 months interest will be included, which comes out to be 60, and we are going to take an amount 3860. So 3860 will be on 1st April to bank account. Moving forward, then the company has sold certain debentures which is on 1st September. Ab 1st September ko company debentures sale out kiye एट रुपीज 96 और वो एक्स इंटरेस्ट पे, एक्स इंटरेस्ट मतलब इसमें इंटरेस्ट इंक्लूडेड नहीं है, फाइन. सो हम उसको अलग से मेंशन करेंगे इंटरेस्ट उस पर कंप्यूट करके. सो कंपनी इज सेलिंग द डिबेंचर्स ऑन 1st September एंड दैट इज हाउ मच अमाउंट, 6000 के नॉमिनल अमाउंट थी, उस पर कितने मंथ्स का इंटरेस्ट इंक्लूड होगा, फ्रॉम जनवरी 1 टिल
वी आर नॉट गोइंग टू इंक्लूड सितंबर क्योंकि सितंबर फर्स्ट को ही सेल हो गई है. सो हम उसे अगस्त तक ही कंसिडर करेंगे, दैट इज़ फॉर 8 मंथ्स. सो दैट कम्स आउट टू बी हाउ मच, 240 रुपीज़. फाइन, देन नाउ वी आर गोइंग टू कम्प्यूट कि वट इज़ द सेलिंग प्राइस. सेलिंग प्राइस कितना होगा? 6,000 के डिबेंचर्स हैं एट ₹100 एंड वी आर सेलिंग एट ₹96. दैट मीन्स द अमाउंट इज हाउ मच? 5,7,60. सो अमाउंट इज 5,760. एंड नाउ द सेलिंग प्राइस इज 5,760. कॉस्ट प्राइस कितनी होगी? अब इस कॉस्ट प्राइस को हम कैसे कंप्यूट करेंगे? अब वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट आई एम गोइंग टू डिस्कस हियर कि कंपनी के पास पहले से ही 20,000 के डिबेंचर्स थे और कंपनी ने 4,000 के डिबेंचर्स और परचेज किए, बट क्वेश्चन में मैंशन नहीं है कि हमने वो 4,000 वाले डिबेंचर्स पहले सेल किया या 20,000 वाले डिबेंचर्स पहले सेल किया. बट इसमें हमारे कॉमन अजम्पशन, वी आर वर्किंग ऑन फीफो मेथड, कि कंपनी ने पहले 20,000 वाले डिबेंचर्स ही सेल किए होंगे. सो फाइन, सो उसी बेस पे हम कॉस्ट प्राइस कंप्यूट करेंगे कि 18,200 जो थी अमाउंट वो कितनी डिबेंचर्स की थी? 20,000 डिबेंचर्स की. तो 6,000 की अमाउंट की डिबेंचर्स की अमाउंट एक्चुअली कितनी होगी? दैट इज़ 5,460. सो ऐसे ही हम उसकी कॉस्ट प्राइस को कैलकुलेट करेंगे, बिकॉज नॉमिनल अमाउंट और कैपिटल, या इसे लिख सकते हैं हम कैपिटल की जगह प्रिंसिपल अमाउंट अलग है. तो उसके बेसिस पे विल कंप्यूट कि जो 18,200 की अमाउंट थी वो 20,000 डिबेंचर्स पे थी. तो 6,000 डिबेंचर्स पे कितनी होगी? 5,460. सो वी हैव सेलिंग प्राइस दैट इज 5,760. कॉस्ट प्राइस कितना है? 5,460. जिसका मतलब हमें क्या हुआ होगा? प्रॉफिट, बिकॉज सेलिंग प्राइस कॉस्ट प्राइस से ज़्यादा है. और वो कितना ज़्यादा है? वो है 300. सो दैट इज वो कितना है? ₹300 टू PNL में आ जाएगा 300. फाइन, सो दिस इज, ये थी हमारी सेल के बाद. आगे फर्दर कंपनी ने 1/12/2002 में 8,000 डिबेंचर सोल्ड किए और वो 99 पे किया और कम इंटरेस्ट पे थे. अब वो किस पे थे? कम इंटरेस्ट पे थे और उसमें से 8,000. अगेन हमारे पास इनिशियली डिबेंचर्स कितने थे? 20,000. 20,000 में से हमने 6,000 पहले सेल कर दिए और अब हमने कितने किए? 8,000. तो वो जाहिर सी बात है कि हमने वो डिबेंचर्स जो 8,000 सेल किए हैं वो भी हमारे 20,000 डिबेंचर्स में से ही होंगे. सो 8,000 6% पे है और कितने मंथ्स का इंटरेस्ट इंक्लूडेड होगा? दैट विल बी इंक्लूडेड फॉर 11 मंथ्स, क्योंकि 1 दिसंबर को सेल हो गई है. सो वी आर नॉट गोइंग टू काउंट दैट दिसंबर. सो 11 मंथ्स का इंटरेस्ट उसमें इंक्लूडेड होगा. सो दैट कम्स आउट टू बी 440. एंड देन 8,000 की जो हमारे डिबेंचर्स हैं वो हमने कितने पे सेल किए? 99 पे. तो वो कितनी आई अमाउंट? 7,920. बट इस क्वेश्चन में मेंशन है कम इंटरेस्ट था, मतलब जो 440 का इंटरेस्ट है इसमें इंक्लूडेड था. तो हम उसको अलग से माइनस करके एक्चुअल अमाउंट कितनी बन जाएगी? 7,480. तो हमारा सेलिंग प्राइस अब कितना हो गया? 8,000 डिबेंचर्स पे 7,480. अगेन हम उसी सेम वे में कॉस्ट कंप्यूट करेंगे कि 18,200 जो डिबेंचर्स थे स्टार्टिंग में Jan 1 में, उसकी अमाउंट एक्चुअल थी 20,000. सो 8,000 वाले डिबेंचर्स की कैपिटल अमाउंट कितनी होगी? 7,280. अभी भी देखो सेलिंग प्राइस ज़्यादा है और कॉस्ट प्राइस कम है. सो कितना ज़्यादा है? दैट इज़ ₹200. तो हमें प्रॉफिट कितने का हुआ? 200 का. दैट विल कम अंडर टू PNL, 200 रुपीज़. फाइन, नेक्स्ट. अब कंपनी ने 31 दिसंबर, जो हमारी कंपनी की लास्ट क्लोजिंग डेट है, उसमें 10,000 डिबेंचर्स भी सेल कर दिए. अब हेयर कम्स दी वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, जहाँ पे हमारे पास इनिशियली डिबेंचर्स थे 20,000, उसमें से हमने सेल पहले किए 4,000, फिर हमने सेल किए 6,000. सो इनिशियली वी सोल्ड 20,000 डिबेंचर्स थे और उसमें से हमने सेल किए पहले 6,000 एंड देन वी सोल्ड आउट 8,000. मतलब हमने कितने डिबेंचर्स सेल कर दिए थे? 14,000. सो वी वर लेफ्ट विद ओनली 6,000 डिबेंचर्स. बट अब हमने कितने डिबेंचर्स सेल किए हैं? 10,000. सो दिस मीन्स कि 10,000 में से 6,000 पहले वाले डिबेंचर्स में से और 4,000 जो हमने 1 अप्रैल 2002 में परचेज किए थे उसमें से. सो नॉट टू वरी, वेरी इजी पॉइंट है कि हमने 6,000 डिबेंचर्स हैं उसमें जो हमारे 1 जनवरी में से परचेज किए और 4,000 डिबेंचर्स हमने 1 अप्रैल से परचेज किए. सो कोई बात नहीं, हम उसी के बेसिस पे हम कॉस्ट प्राइस कंप्यूट करेंगे. सिर्फ कॉस्ट प्राइस में ही चेंज आने वाला है कि हम कॉस्ट प्राइस उसी के अकॉर्डिंग ही कंप्यूट करेंगे. मीन्स दैट इज इनिशियली हमारी अमाउंट क्या थी? 18,200 जो 20,000 पे थी. तो 6,000 पे कितनी हो जाएगी? 5,460. और 3,860 की अमाउंट 4,000 पे थी और हमें चाहिए भी 4,000 डिबेंचर्स, तो वो भी कितनी रहेगी? 3,860. ये हमारी टोटल कॉस्ट प्राइस है और सेलिंग प्राइस इस क्वेश्चन में थी 95 एक्स इंटरेस्ट है, मतलब इसमें इंटरेस्ट ऑलरेडी एक्सक्लूडेड है, तो हम स्ट्रेट अवे अमाउंट ले लेंगे, दैट इज 9,500.
माइनस द कॉस्ट प्राइस. सो इस केस में भी हमारा क्या हो रहा है, प्रॉफिट वो है 180 रुपीज का. डन. सो वी आर डन विद द क्वेश्चन. वी हैव पुट ऑन ऑल द एंट्रीज व्हाट वाज आस्क्ड इन द क्वेश्चन. उसके बाद सिर्फ लास्ट स्टेप रहता है, दैट इज बैलेंसिंग. हम इसको बैलेंस करेंगे. इंटरेस्ट की बैलेंसिंग फिगर कहाँ जाएगी, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में. सो इंटरेस्ट विल बी ट्रांसफर टू P&L अकाउंट. और यहाँ पे हमारे पास कोई इन्वेस्टमेंट्स का बैलेंस बचा ही नहीं, बिकॉज ऑल इन्वेस्टमेंट्स वर सेल. फाइन. आई होप इज इट क्लियर विद यू. मूविंग टू द नेक्स्ट क्वेश्चन विच सेज दैट. सो मूविंग टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. हियर द क्वेश्चन सेज ऑन 1st January 2010 एक्स लिमिटेड हैज 10,000 इक्विटी शेयर्स इन अल्फा लिमिटेड परचेज फॉर 1,25,000. The company, unlike investment opportunities, does not make any apportionment of dividend based between capital and revenue. On 15th May 2010, Alpha made a bonus issue of 1 fully paid for every 2 held. So, आपको पता चल गया होगा कि ये क्वेश्चन किसका है, बोनस इशू का, जो मैंने स्टार्टिंग ऑफ द वीडियो में बताया था कि बोनस इशू और राइट इशू की क्या ट्रीटमेंट होने वाली है. फाइन. सो विल डिस्कस विद द क्वेश्चन ऑल्सो. In addition, on the same day, right shares were also issued at 3 for every 5 held on that day at a premium of rupees 3, jisme se 7 rupees application mein pay karne hai aur balance in one call after a month. These shares were not ranked for dividend for the year ending 13th June, means is shares pe koi dividend nahi mil raha tha. 2000 right shares were taken up by X. सो जो राइट इशू मिले थे उसमें से 2000 एक्स ने सब्सक्राइब कर लिए और बैलेंस राइट इशूज दे हैव सोल्ड एट रुपीज 2 ऑन 25th में और रेस्ट ऑफ द शेयर्स वर सोल्ड एट रुपीज 2. फाइन. ऑन 15th October 2010 कंपनी डिक्लेयर्ड अ डिविडेंड. कंपनी को ने डिविडेंड डिक्लेयर किया और वो कितना परसेंट किया, 20%. और इस क्वेश्चन में मैंशनड है कि हम डिविडेंड में जो हमारे अमाउंट है वो हम बोनस और राइट इशू पर डिविडेंड नहीं देने वाले, मीन जो हमारे ओरिजिनल थे इक्विटी शेयर्स हम उसी पे ही हमें डिविडेंड मिलेगा. बिकॉज वी नो इक्विटी पे जो हमें हमारी इक्विटी अगर हम इन्वेस्टमेंट करते हैं तो हमें क्या मिलता है, डिविडेंड. फाइन. सो लेट्स प्रोसीड टू द क्वेश्चन. हमारे पास इनिशियली इसमें नंबर ऑफ डिबेंचर्स का कॉलम भी बनाया है, जस्ट बिकॉज आप बना सकते हो कि बोनस शेयर्स के केसेस में स्पेसिफिकली या राइट इशू के शेयर्स में भी नंबर ऑफ शेयर्स या नंबर ऑफ डिबेंचर्स का कॉलम बना सकते हो. फाइन. सो वी कंपनी हैज ओरिजिनल बैलेंस ऑफ रुपीज 10,000 इक्विटी शेयर्स जो 10 रुपीज़ के थे, तो अमाउंट इज 1 lakh और जिसकी हमारी प्रिंसिपल अमाउंट या कैपिटल अमाउंट इज 1,25,000. सो इनिशियली द कंपनी हैज़ इक्विटी शेयर्स ऑफ रुपीज 1,25,000. आफ्टर दैट कंपनी ने क्या किया, बोनस शेयर इशू किए हैं जो कि किए गए हैं फॉर एवरी 2 हेल्ड. दिस मीन्स जिनके पास 2 शेयर्स हैं उनको कितने मिलेंगे, 1. सेम वे जिनके पास 10,000 शेयर्स होंगे उनको हम कितने मिलेंगे, 5,000. सो देन नेक्स्ट इज मीन्स 10,000 शेयर्स पे कंपनी को कितने बोनस शेयर्स मिलेंगे, 5,000. 10,000 डिवाइड बाई 2, दैट विल बी 5,000 शेयर्स. सो बोनस शेयर्स 5,000. आई हैव ऑलरेडी टोल्ड कि बोनस शेयर्स की जो कोई जो अमाउंट होती है वो हम कुछ भी पे बिकॉज दे आर इशूड फ्री ऑफ कॉस्ट, तो इस वजह से उसके अमाउंट में कोई कॉलम में कोई अमाउंट नहीं आएगी. सो ओनली दिल बी नंबर ऑफ शेयर्स विल बी कंसिडर, दैट इज 5,000 एंड नॉमिनल अमाउंट विल बी 50,000 ऑफ बोनस शेयर्स विच वर इशूड ऑन May 15th एंड ऑन द सेम डेट दे वर इशूड राइट शेयर्स. मीन्स जितने शेयर्स हमारे पास उस डेट तक तो कंपनी के पास 10,000 शेयर्स थे. फाइन. एंड दे सेड दैट दे आर इशूइंग 3 फॉर एवरी 5 हेल्ड, मीन्स 10,000 जिन शेयर होल्डर्स के पास 5 शेयर्स थे उनको कितने इशू किए गए, 3. जिसमें जिनके पास 10,000 हो जाएंगे दैट विल कम आउट टू बी 6,000. उस 6,000 में से 2,000 वर सब्सक्राइब्ड बाय अ शेयर होल्डर एंड द रेस्ट 4,000 वर सोल्ड इन द मार्केट. दिस मीन्स 2,000 जो शेयर्स थे दे वर सब्सक्राइब्ड बाय द पब्लिक. जो पब्लिक ने या इन दिस केस द पर्टिकुलर शेयर होल्डर नेम इज गिवन एक्स लिमिटेड ने सब्सक्राइब किए, उस से क्या होगा, उसने परचेज किया. सो अगेन उसकी इन्वेस्टमेंट हो जाएगी टू बैंक, दैट इज राइट इशू. हाउ मच डिबेंचर्स, 2,000 सॉरी शेयर्स एंड विच इज नॉमिनल अमाउंट इज 20,000. और उसमें से भी बाइफ्रिकेशन है, शेयर्स वर इशूड एट अ प्रीमियम, मीन्स एक ओरिजिनल शेयर 10 रुपीज़ का होता है उसमें 3 रुपीज़ का प्रीमियम है. सो दैट विल कम आउट टू बी हाउ मच, 13 रुपीज़ का टोटल शेयर है. टोटल शेयर कितने का है, 13 रुपीज़ का. उसमें से 7 रुपीज़ उसी वक्त पे करने थे एंड 1 month after, बिकॉज इज अ कॉल मनी दे आर गोइंग टू पे
For the rest of the money. So 2000 into 7, which comes out to be 14,000, will be paid onwards for the application money, and 2000 into 6, that will come out to be 12,000, which will be paid after the 1 month balance. Fine. Moving forward, the question says that jo shares subscribe nahi kiye gaye the, they were directly sold in the public, so they are going to directly sold with the public, that which is buy bank. And 4,000 shares थे और वो हमने कितने के सेल किया उसको 2 rupees का, so that will come out to be 8,000. And then the company has also received a dividend on October 15, which says dividend is 20%. And original shares were how much? 1 lakh. 1 lakh, 20% is 20,000 rupees will be your dividend, which will be mentioned in the dividend column. Fine. Now still the company were original having 17,000 shares. Fine. And the company has not sold any of the shares. जो हमारे पास original 17,000 में से थे, तो हमारे पास carry down भी कितना रहने वाला है? 17,000, जिसकी original amount क्या थी? 1,70,000. Then the balancing figure will be 1,43,000. Fine. And then dividend का भी जो balance होगा, which will be carry forward to the P&L account. So that's all with this question. Moving forward, we're going to discuss with the next question, which says, on 1st April 2010, हमारी जो इंटरेस्ट रेट है दैट इज 9%, और कितने मंथ्स का इंटरेस्ट इसमें मंथ्स का इंटरेस्ट इंक्लूडेड होगा? 11 मंथ्स का. फाइन. सो हेयर 6,000 एंड द इंटरेस्ट इज फॉर हाउ मनी मंथ्स? विल बी फॉर 11 मंथ्स एंड एट द डेट ऑफ 9% एग्जैक्टली. सो इट इज फॉर 11 मंथ्स, दैट इज कम्स आउट टू बी 495. देन व्हाट नेक्स्ट इज मेंशनड हेयर, ऑन 31st December डिबेंचर्स ऑफ नॉमिनल अमाउंट ऑफ 2,000 were sold cum interest for ₹1,900. अब 2,000 के debentures which were sold on which date? December 31st. अब इस question में हमारे पास initially debentures थे 10,000, then we have purchased more debentures of 6,000 and fine. So till now the company has 16,000 debentures, but उसमें से हमने जो से 2,000 debentures sold किए, that is mentioned in the question. If we read out, that is based on the FIFO method. And if not, question में mentioned नहीं होगा कि if it is FIFO or LIFO they are following. So then we assume that it is FIFO method only. So this means the company ने जो initially हमारे पास 10,000 के debentures थे उसमें से 2,000 के debentures sold out किए होंगे. Fine. So 2,000 के debentures थे जो कि sold out हुए हैं, which is at ₹1,900, और उसमें से interest included है. उसमें interest included है. Now the question is, इसमें interest कितने months का included होगा? हमारी company कब sell कर रही है? 31st December को. Fine. And the last इंटरेस्ट वॉज पेड ऑन 31st December, तो इसमें पूरे के पूरे साल का इंटरेस्ट इंक्लूड होने वाला है, दैट इज 2,000 एट रुपीज 9%, दैट इज 180 रुपीज. सो 1,900 में से 180 इंटरेस्ट की अमाउंट डिडक्ट हो जाएगी बिकॉज इज कम इंटरेस्ट, एंड सेलिंग प्राइस इज हाउ मच? 1720. सो 1720 इज द सेलिंग प्राइस. फाइन. इन द सेम वे वी आर गोइंग टू कंप्यूट द प्रॉफिट एंड लॉस, जिसे हम करते आ रहे हैं. सेलिंग प्राइस हमारी 1720 है, और देन वी आर गोइंग टू कंप्यूट द cost price of those 2,000 debentures, and we are going to find the profit and loss in the similar way जिसमें हमने previous questions में किया. Fine. Moving ahead is the company has on 1st January 2011 debentures of nominal amount 6,000 were bought for 5,800. अब company ने नए debentures भी purchase किए जो 6,000 के थे, और उसको कितने का purchase किया? 5,800 का, which was on 1st Jan. So the company has purchased new debentures. So again, अब the point is everyone will be as the point is that company ने यहाँ पे debentures में interest की amount mention नहीं की, because 1st Jan को new debentures purchase किए, और हमारी interest की due date कब है, हमें कब interest receive होना है? 31st December को. तो इस वजह से हम 1st Jan से पहले 31st December को interest receive करेंगे. अब हम इंटरेस्ट जब रिसीव करेंगे 31st December को, कितने डिबेंचर्स पे करेंगे? नाउ द क्वेश्चन इज, हम कितने डिबेंचर्स पे इंटरेस्ट रिसीव करेंगे? इनिशियली 31st December तक हमारी कंपनी के पास 16,000 डिबेंचर्स थे, उसमें से 2,000 सेल हो गए, तो ऑटोमेटिकली हमारे पास डिबेंचर्स अभी कितने बचे? 14,000. फाइन. 14,000 पे 9% इंटरेस्ट होगा, दैट कम्स आउट टू बी 1260. फाइन. देन नेक्स्ट इज, अब नेक्स्ट डे, नेक्स्ट पर्टिकुलर डे द कंपनी हैज़ परचेज न्यू डिबेंचर्स. अब नेक्स्ट पर्टिकुलर डे इस मीन्स उसमें इंटरेस्ट कोई भी इंक्लूडेड नहीं होगा. फाइन. सो वी जस्ट 6,000 वर डिबेंचर्स वर परचेज्ड एट 5,800. एंड देन द कंपनी
the market value of the debentures on 31st December was March was sold. तो कंपनी ने उसके आगे कुछ भी नहीं किया, means they've not sold or late. But the point here is कि हम books कब बंद कर रहे हैं, 31st March को. So this means 31st March से, means January से लेकर March तक accrued interest होने वाला है. अब कंपनी इज क्लोजिंग बुक्स ऑन 31st मार्च, और हमने लास्ट ट्रांजेक्शन कब की, 31st दिसंबर, राइट, 31st दिसंबर, और यू कैन से 1st जैन. सो अभी भी 3 मंथ्स का जो इंटरेस्ट है वो क्या है, एक्रूड है, जो हमें अब नेक्स्ट 31st दिसंबर को रिसीव होगा. सो वी गोइंग टू रिकॉर्ड आर एक्रूड इंटरेस्ट, दैट इज ऑन हाउ मच डिबेंचर्स. इनिशियली हमारे पास 14 थे, 6000 के हमने और परचेज कर लिए, नाउ वी हैव हाउ मच डिबेंचर्स, 20,000. 20,000 पे 9% एंड इट विल बी कैलकुलेटेड फॉर 3 मंथ्स. Now, the here most important question is how we are going to calculate our balance carried on, that is closing stock. Because in questions mentioned, stock will be valued at cost price or market price, whichever is lower. So, हम इस question में दोनों ही compute करेंगे, cost price भी और market price भी, and we'll find out कि which one is lower. Question में mentioned है, market price on that day was ₹90. अभी हमारे पास कितने debentures हैं? 20,000. And when, if we compute at ₹90, then the market price is 18,000. So, market price of the debentures is 18,000. Fine. Now, see about the cost price. Cost price. Initially, we had 10,000 debentures. We have sold 2,000. So, we are left with how many debentures? 8,000. Now, 8,000 debentures, actual cost was 10,000. So, actually, abhi 8,000 debentures ki cost kitni ho jayegi? 6,400. Then, we have next is, which were debentures were purchased on 1st December, unki cost kitni thi? 5,000. And the debentures which were purchased on 1st Jan, unki cost kitni thi? 5,800. Total comes out to be 17,200. So market price 18,000 hai, cost price 17,200 hai, aur hum usme se kaun sa lene wale hai? Lower one, that is 17,200. Fine. Now moving to the next question. Moving to the next question. Now this question is similar to what we have discussed in our earlier questions. So I hope you will be able to do this question very easily. I am leaving this for you, and with the solution, please solve this question on your own and check the solution. Thank you.